इन पक्षियों की आवाज सुनकर या तो आप हंसेंगे या डर के मारे भाग जाएंगे। ब्लैक कॉलर्ड स्टार्लिंग, इस पक्षी की आवाज सुनने के बाद आप बोलेंगे कि ये तो बच्चे के रोने की आवाज है। रॉक टर्मिगान, इस पक्षी की आवाज पक्षी होने के बावजूद भी मेढक जैसे लगती है। हैरिसस हॉक, इसकी आवाज तो कुछ ऐसी है जैसे कोई लड़की चिल्लाने का नाटक कर रही हो। लायर बर्ड, इस पक्षी की तो जितनी तारीफ करे उतनी कम है, क्योंकि ये पक्षी कैमरा शूटर, कार अलार्म, चैनसॉ, बच्चे के रोने की और भी बहुत सारी आवाजें निकाल सकता है।